भाइयों सिस्टम पार करेंगे। गाड़ी चलाने में ठंड तो बहुत लग रही है, इसलिए मैं आप लोग के लिए वीडियो में भी बनाता हूँ भाई। मुझे टाइम भी नहीं मिलता है, मैं जॉब भी करता हूँ भाई। जॉब करने के बाद भी मैं थोड़ा सा टाइम निकालता हूँ। मिठाई की दुकान यहाँ पर है, बगल में है मिठाई की दुकान। चाहिए क्या? ले लो, यहाँ भी मिल जाएगा। लेना है तो आप और कौन सा आगे चलेंगे, उसके बाद घर ही है।